Hi, how are you? One second, I think. Yeah, now we can see you well. What's How are going you? for a while? I'm good, how are you? Good, good. You're in Jaipur now? Yeah, I'm in Jaipur. Family ke saath. Family ke saath. How's everything there in Jaipur? Tell us about Jaipur. How's everything? The weather, the corona? Jaipur has a beautiful weather. It's winter here. I think Rajasthan is really good in winters. So yeah, I'm having good time here after so long. I have come back and I'm with my family. It's so good. We're missing your screen just now. I think some reception issue. I think some network issue, I guess. Just give me a moment. We're able to see you and then we can't. I think Somi will just join back again. Give us 1 second. Yes. Still, we can't see your screen. Eh? Now we can. Okay. Great. I think. Because I don't know what is the reason screen. But now it seems okay. You grew up in Jaipur, Somi? Yeah. Sorry? You grew up in Jaipur? Yeah, I brought up here only in Jaipur. आपका and शहर I shifted to Mumbai for my work, my career, to pursue my career. Okay. And so everything, school, college, सब जयपुर से ही है? सब जयपुर से. सब जयपुर. I have done my schooling from here. I have done my college degree from here. And then it's been only 2 years I am there, like I shifted to Mumbai. अच्छा. अब दो साल. After Big Boss 2018-19. Okay. Yeah. तो 2 साल से मुंबई में है, तो हाउ डू यू लाइक मुंबई नाउ? इनफ फ्रेंड्स देयर? इनफ फ्रेंड्स? या आई हैव गुड फ्रेंड्स और फ्रेंड्स कम फैमिली, सो मुंबई इज लाइक अनदर यू नो होम फॉर मी, सो इट्स रियली गुड, रियली रियली गुड. बट ड्यूरिंग लॉकडाउन यू केम बैक टू जयपुर टू बी विद योर फैमिली? या एक्चुअली आई हैव कम टू अटेंड माय सिस्टर्स वेडिंग हियर. Oh, and wow. In the month of March last year, and what happened that time only when I was traveling back to Mumbai, lockdown got announced, so I have to stay back here, and I was really lucky to be here in my hometown with my family during lockdown, because it was really difficult time for everyone. Right. So, yeah. So you have a big family. How is it like? Enjoy being with it? Lot of brothers, sisters? Yeah, we are 6 siblings actually. Oh, wow. 2 sisters, 2 brothers. And we enjoy. And again, I have a pet also, Bubble. It's a German Shepherd. So wow. Mom, dad. So it's a, you know, big family. Bahut sare log hain and bahut maza aata hai sabke saath. So ghar mein khana roz acha banta hai? Mummy banati hai? Kaun banata hai? Ekdam acha. Ghar mein khana हम लोग मम्मी के हाथ का ही प्रेफर करते हैं, बट मैं भी कुछ ठीक ठाक बना लेती हूँ. अगर आपने तो मैं बना लेती हूँ, मेरी सिस्टर्स हैं एंड मॉम है, तो चलता है, सब मिलजुल के बना लेते हैं, बिकॉज वी डोंट प्रेफर कुक के हाथ का खाना. सारा काम यू नो हाउस हेल्प, बट खाना मम्मी के हाथ का या घर वालों के हाथ का ही ओनली. तो आप लोगों के घर में बिरयानी, कबाब, निहारी, ये सब बनता रहता है? एक्चुअली पठान लोग हैं, बिना इसके तो हमारा यू नो दिन ही नहीं पूरा हो. तो मम्मी के हाथ की बिरयानी मुझे बहुत ज्यादा पसंद है. कबाब हमारा, जैसे ईद हो गया या कोई भी फेस्टिवल हो गया, तो विदाउट कबाब, विदाउट बिरयानी, इट कैन नॉट बी कम्प्लीटेड. तो डेफिनेटली इट्स रियली इम्पोर्टेंट फॉर अस. आप एक बताइए, पठान लोगों को बिरयानी, 2 किलो की बिरयानी और कबाब, कोरमा, वो कैसे? एक्चुअली बहुत बहुत ज्यादा अच्छा लगा. मैं कल ही आपके रेस्टोरेंट जाके आई हूँ, अपनी फैमिली को लेके गई थी, और उसका खाना इतना लजीज है, मतलब मजा ही आ गया. माशाल्लाह मजा ही आ गया. बहुत टेस्टी है, हमने बहुत इंजॉय किया. इसकी बिरयानी, इसका गलौटी कबाब और सीख कबाब, चिकन, मतलब सब परफेक्ट. मैं जो भी ट्राई कर रही थी, सब में डिफरेंट टेस्ट था और सभी बहुत डिलिशियस था. मैं अपने सारे फैंस को कहूंगी, दे मस्ट ट्राई, because it's really really you know tasty and very tempting. Main kha ke to mashallah maza aa gaya. Shukriya biryani bhai kilo. To pathan logon se agar itni tareef mile to sunke acha lagta hai, kyunki aap log biryani
समझते हैं कबाब को, समझते हैं मटन निहारी को, चिकन कोरमा, ये लोग कुछ लोग शायद कम समझते हो, कुछ लोग शायद, पर आई थिंक आप लोग यानी घर में निहारी, तो मैंने कहा निहारी नहीं है मेन्यू में, अरे तो निहारी लेके आओ ना प्लीज, मैं तो निहारी सब मैं रेडी थी, मैंने कहा यार मैंने सुबह से डाइट की हुई है बिकॉज अभी मैं यहाँ इतने अच्छे रेस्टोरेंट आई हूँ जहाँ का खाना इतना टेस्टी है, तो मैं सब थोड़ा थोड़ा ट्राई करूंगी. और मैंने निहारी से भी शुरू किया जब मैंने मेन कोर्स लिया, एंड इट वॉज रियली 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 टेस्टी, मतलब बहुत ही मजेदार टेस्ट था, बहुत मजा आया खाकर. तो यू नो मैं थोड़ा सा सुमी अपना बिरयानी बाइक के लोगों का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि हम लोगों ने 5 साल पहले शुरू करा था, मैंने और कौशिक जी ने. अभी हमारे करीब स्टेट्स हो गए इंडिया में, लाइक इन 25 सिटीज, दिल्ली, बॉम्बे, पुणे, कलकत्ता, जयपुर, ऑफ कोर्स लखनऊ, कानपुर, लुधियाना, जलंधर, मतलब लॉट ऑफ सिटीज. एंड यू हैव इन बनारस एज वेल? ओह बनारस में नहीं, बट मैं बनारस से पढ़ा हूँ, ITBHU से. तो बनारस से आपने, बनारस से हैं? नहीं, मेरी ननिहाल जो है, मेरी मॉम उनका खानदान दे आर फ्रॉम बनारस. सो बनारस में आना जाना काफी रहा है बचपन से, बिकॉज नानी का घर है तो वेकेशंस पे जाना तो बनता ही है. लंका इसलिए मैंने कहा अगर बनारस में तो मैं अपने वहाँ के जो फैमिली मेंबर्स हैं, जो मेरे खाला मामू, उनको कहूंगी दे मस्ट ट्राई बिरयानी बाय किलो, बट यू शुड हैव वन आउटलेट देयर एज वेल. नहीं, हम लोग बनारस में जल्दी खोलेंगे. बनारस में कहाँ आपके रहते हैं? वो लंका रहते हैं, गदौलिया रहते हैं, कहाँ रहते हैं, किस साइड? कैंटोनमेंट. ओके, क्योंकि मैंने BHU मैं वहाँ पे गई हूँ, बट यस अभी आई एम प्लानिंग बिकॉज मेरा अभी नेक्स्ट शूट ही बनारस होने वाला है उसका एक. So oh. I would be traveling next month for my another shoot. So which one song I'll be shooting in Banaras. So Banaras mein hota to main wahan ki biryani kha. Aapko Feb tak nahi kar lena chahiye actually. Maybe Feb tak nahi to shayad March April tak. But hum log kafi jagah khol rahe hain. Abhi Goa mein khol rahe hain, Jamshedpur khol rahe hain. Ki humne Ranchi Patna abhi khola hai, bahut acha chal raha hai. To kafi jagah saal ke end tak kuch. आपके रियली बहुत ही यम्मी. मैं तो इवन मैं अपने फ्रेंड्स को भी सबको सजेस्ट करती हूँ ये. मैंने लॉकडाउन में आपसे फर्स्ट टाइम आपका बिरयानी के लोगों को ऑर्डर किया था, मेरा बर्थडे था सो तब मैंने ट्राई किया था एंड आई लव्ड इट. फिर आई गॉट टू नो अबाउट द फीडबैक ऑफ द रेस्टोरेंट आल्सो फ्रॉम जयपुर वाला. सो आई टोल्ड माय फैमिली वंस आई विल बी बैक हियर डेफिनेटली हम वहां पे जाएंगे एक बार डिनर करने. एंड वैसे ही हुआ, हम गए और हमें बहुत अच्छा लगा वहां जाकर. थैंक यू सो मच. और मैं आपको बिरयानी बाइक किलो के एक USP बता दूं कि बाकी लोग काफी 99% लोग बिरयानी बना के रख लेते हैं 10-20 किलो के पॉट्स में ना, फिर धीरे धीरे करके ना दे कीप ऑन सेंडिंग इट टू कस्टमर्स. हम लोग जब ऑर्डर आता है कस्टमर का तभी हांडी में हम बनाते हैं, ओवन में गैस में रखते हैं, दम को करते हैं, और इसीलिए हमें डिलीवरी में 1 घंटा लगता है क्योंकि 30-35 मिनट बिरयानी को ये जिस हांडी में दम कुक करते हैं उसी में डिलीवर करते हैं. और माशाल्लाह जो हमारा राइस 2 इयर्स नेचुरली एज प्रीमियम बासमती, इवन द स्पाइसेस केरला से हैं, मीट्स बहुत एकदम हमारी अपनी बुशरीज हैं, तो बहुत अच्छा एक इवन वेज में कटल, पनीर, छोले बिरयानी, वेज गलौटी, तो वेज वालों के लिए भी एंड बिरयानी में भी. ऑनेस्टली ट्राई नहीं किया बिकॉज़ नॉन वेजिटेरियन और मेरी फैमिली भी, बट हाँ नॉन वेज खा के बहुत मजा आ गया और टेस्ट से समझ में आ गया कि वहाँ का वेज भी बहुत अच्छा होगा बिकॉज बनाने का तरीका बहुत अच्छा लगा मुझे. वहाँ का हाइजीन भी बहुत अच्छा लगा आपके रेस्टोरेंट का, बहुत ही ज्यादा स्टाफ बहुत फ्रेंडली है, बहुत ही प्यारा स्टाफ है आपका, बहुत ही हेल्पफुल है और अच्छा. यू नो मैंने पूछा आप ही बताइए मैं क्या ट्राई करूँ वहाँ पे, क्या अच्छा है आपके रेस्टोरेंट का सबसे अच्छा, तो उन्होंने सजेस्ट किया और दे वर वेरी कर्टियस, बहुत मजा आया. और ऑल्दो जयपुर में हमारा रेस्टोरेंट है, चंडीगढ़ में है, कानपुर में, काफी जगह है, दिल्ली में है, तो वी आर मेनली नोन डिलीवरीज के लिए. बहुत अच्छा बिजनेस चूज किया बिरयानी और कबाब. ये हम सबका फेवरेट है और आपको बहुत ब्लेसिंग मिलेगी, हम जितनी बार खाएंगे जितनी बार सुभान अल्लाह मुझसे बोलेंगे उतनी बार आपको दुआ और आपको ऊपर वाले का करम होगा. आपकी जबान इतनी मीठी है कि आप जो भी करेंगे लाइफ में ना, आई थिंक एंड यू आर एनीवे सो चार्मिंग. सो अभी अपनी और बताइए अभी किस मूवीज या किस वेब सीरीज वगैरह में आप काम कर रहे हैं, अभी किस शूट के लिए जा रहे हैं? मैंने अभी एक फिल्म कंप्लीट की है जो सुशांत सिंह राजपूत पे बेस्ड है, न्याय, उनकी लाइफ जर्नी थोड़ी बहुत दिखाई है, तो उनके साथ जो हुआ है वो सिचुएशन उसको बताया गया है. सो उसमें मैंने उनके मैनेजर का रोल प्ले कर रही हूँ और सुशांत का रोल मेरे कलीग जुबैर खान प्ले कर रहे हैं, तो वो शूट मैंने कंप्लीट किया. उसके बाद मैं यहाँ आई हूँ क्योंकि मुझे कुछ दिन का गैप मिला है, तो मुझे लगा फटाफट घर आ जाओ सबसे मिल लूँ, क्योंकि फिर मैं दोबारा फरवरी में फर्स्ट के बाद
ट्रैवल कर रही हूँ. दूसरा प्रोजेक्ट है बॉम्बे 5, इट्स अ फिल्म अगेन, जिसमें मैं अश्मित और मैं अश्मित पटेल और मैं साथ में कर रहे सुजॉय है, जो जॉय मुखर्जी के बेटे हैं, और या वो उनका खुद का भी कमबैक है. तो बस आई एम रियली एक्साइटेड कि इसका शूट जल्दी से इंशाल्लाह शुरू हो जाए. तो फिर मैं जहां जहां जाऊंगी, ट्रैवल करूंगी, मैं आपको कॉल करूंगी. अच्छा, यहां मुझे बिरयानी खानी है. प्लीज लेट अस नो. हम लोग काफी सिटी है, लाइक आई सेड, बॉम्बे, पुणे, जयपुर, यू नो. जी जी. सबके यहाँ अच्छी दावत चल रही है, थैंक्स टू यू गाइस. और आप कैसे मूवीज वगैरह में आई? बिग बॉस में आप 2 साल पहले आए, तो कैसे आपको पिक करा? डिड यू गेट लकी या फिर नहीं? नहीं नहीं, आई वाज इन कॉलेज एंड साइमल्टेनियसली आई वाज वर्किंग विद वन ऑफ द होटल्स एज अ सेल्स टीम. तो मेरा इंटर्नशिप वगैरह सब प्रोसेस चल रहा था, फिर दिस बिग बॉस हैपेंड. माय सिस्टर सबा, we both decided, उन्होंने मुझे actually suggest किया था, let's go and try for Big Boss 12, जहाँ पे जोड़ी का concept था. तो we decided कि चलो चल करते हैं, फिर किया, हो गया selection, then we got into that show. तो वहाँ से हमारा launch हुआ था first time television पे सलमान सर के show के साथ. बहुत ही ज़्यादा शानदार शुरुआत मिल गई career को. उसके बाद से फिर then ये movies, web series, songs start हो गया. फिर इसी में ही इतना पसंद आ गया ये टेलीविजन एंड बॉलीवुड वर्ल्ड की, अब इसी में ही आगे करियर बनाना है और आगे बढ़ना है, परस्यू करना है. नहीं नहीं, माशाल्लाह आप बहुत आगे बढ़ेंगे, आप इतने टैलेंटेड हैं सब. तो ये बिग बॉस का एक्सपीरियंस कैसा रहा? सलमान खान के साथ कैसा था वो घर में रहने का एक्सपीरियंस? अरे बिरयानी से याद आया, वहां पे भी जब हमारा वीकेंड का वार शूट होता था तो खाना उस दिन, बिकॉज हमारे पास किसी के पास वक्त नहीं होता था, बैक टू बैक शूट चल रहा होता है. एक वही दिन होता अकेला जहाँ हमें कुकिंग के लिए यू नो छुट्टी मिल जाती है, खाना बाहर से आता है. तो मैं वहाँ कैमरे में रिक्वेस्ट करती थी, बिकॉज क्या है समटाइम्स वी गॉट टू नो कि सलमान सर के घर से भी खाना बन के आता है कभी कभी. तो मैं रिक्वेस्ट करती थी कैमरे में जाके, प्लीज ना मुझे मटन बिरयानी, प्रॉन्स बिरयानी भेज दीजिए, मैं बहुत मिस कर रही हूँ मम्मी के हाथ की. तो वहाँ पे भी आती थी फिर पैक होके बिरयानी स्पेशली, और मेरे कहने पर रिक्वेस्ट करने पर एक बार मटन बिरयानी आई. तो हाँ, तो मुझे बिरयानी बाई किलो से ये भी याद आ गया. बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है सर के शो में काम करके, बहुत मजा आया. 3.5-4 महीने वहाँ पे गुजारे हैं, काफी लंबा वक्त था, बहुत कुछ सीखने को मिला और काफी नाम कमाया है. अभी सब जानते हैं, पहचानते हैं, और आगे भी यू नो अभी भी जहाँ जानते तो दे फील सो प्राउड, मेरे नोन, मेरी फैमिली की, अच्छा आपने सलमान सर का शो बिग बॉस किया है, सेमी फाइनलिस्ट रहे हो. मैंने कहा हाँ. तो ये बहुत ही प्राउड मोमेंट रहा है हम सब के लिए. सलमान खान कह रहे, तो वी हैव फोटो. सलमान खान एक बार बिरयानी बाई किलो भी बिग बॉस के सेट पे लेके गए थे, आई थिंक उनको भी पसंद. वाओ, दैट इज अमेजिंग. लाइक सलमान से भी बिरयानी फैन है, आई नो, बिकॉज़ उनकी फैमिली का भी जितना पता है, मतलब सलीम अंकल, सलमान सर, सब बहुत ज्यादा शौकीन है बिरयानी के. I think biryani is a universal love and kebabs for everyone. Actually, but is even if you are vegetarian, you can have paneer biryani and veg biryani. It's amazing. वेज बिरयानी है, लॉट ऑफ अदर बिरयानीज भी है. एंड अभी तो हम इंडिया में काफी एक्सपेंड कर रहे हैं, अगले साल से इंडिया के बाहर भी करेंगे. तो आप कभी इंडिया के बाहर जाएंगे तो वो सभी, वी वांट टू मेक ऑल द इंडियंस प्राउड, क्योंकि बिरयानी हमारी हेरिटेज है. पर इसको एक तरीके से, फ्रेश तरीके से, हांडी में, जो एक हमारा एक हांडी का कॉन्सेप्ट बहुत प्यारा लगता है, जिस तरह से ये हांडी में पैक होती है ना, मटकी, जिस मटके में इसका डेजर्ट हो गया या बिरयानी, तो बहुत ही ज्यादा, मतलब हमारे कल्चर से जुड़ा हुआ लगता है. और बहुत, हमने सिर्फ चाय मिट्टी के पुरवे में याद कर दिया, अब तो मैं बिरयानी भी देखी, क्योंकि यार इसको भी हांडी में, मिट्टी की हांडी में होना चाहिए. और आई थिंक उसको कुक भी कर सकते हैं दोबारा, माइक्रोवेव कर सकते हैं क्या? यूजेबल, बहुत लोग इसमें वापस प्लांट्स लगाते हैं, बहुत लोग इसमें दाल, सब्जी, निहारी, बिरयानी दोबारा बना सकते हैं. इट्स रीयूजेबल, इट्स माइक्रोवेवेबल, तो इट्स एंड इट्स इको फ्रेंडली. काफी विलेजर्स को एक एम्प्लॉयमेंट मिलती है बिकॉज ऑफ दिस हांडी, सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट आइडिया. और आप किस तरह का खाना और पसंद करते हैं, लाइक अदर देन इंडियन खाना, और
कुछ आपकी और भी इटालियन पिज्जा बर्गर चाइनीज ये सब तो चलता रहता है, बट जो फिर जब शूट आ जाता है तो हमको नहीं मतलब मन भी करता है फिर भी हमको यू नो कंट्रोल करना पड़ता है पिज्जा वगैरह पे. बट चिकन मटन ऐसी चीज है कि हम चिकन स्पेशली हम डाइट में भी खा सकते हैं. बट हाँ डेफिनेटली पिज्जा और पास्ता जानिया बहुत सारी ऐसी चीजें जो बहुत पसंद है. बट पठान हूँ बचपन से ही, जब पहला खाना शुरू किया था पहला निवाला गोश्त के ही नॉनवेज के ही लिया था, तो फिर इसलिए नॉनवेज तो ऑल टाइम फेवरेट रहेगा. तो कुछ पठान वाली आप लैंग्वेज में कुछ बोल के बताइए ना, पठान लोग कैसे बात करते हैं? कुछ कैसे पठान ही बात करते जैसे मैं कर रही हूँ, कुछ कुछ अलग उनका अंदाज नहीं है, कुछ अलग नहीं है. मूवीज में पठान आते थे मूवीज में तो वो ड्रामेटिक कर देते हैं वो, या तो फिर अफगानिस्तान के पठान. हम तो इंडिया में ऐसे ही बात करते हैं, हम इंडियन से तो हमारा कल्चर मिक्स रहता है हमारा. यू नो जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल मेरा ननिहाल बनारस का है, मैं ब्रॉट अप जयपुर में हुई, होम टाउन जयपुर है एंड रह मुंबई रही हूँ, तो सारा कल्चर अब मेरा मिक्स हो गया. मुझे समझ नहीं आता मैं कहाँ क्यों, तो बस कह देती हूँ हाँ मैं इंडियन हूँ, बस यही काफी है. ये बेस्ट है. और आपको ट्रेवलिंग का भी शौक है, करते रहते हैं शूटिंग? हाँ ट्रैवलिंग का, और लकली जब हम शूट के जरिए भी कई बार क्या होता है, ठीक है शूट पे हम ज्यादा टाइम लेजर टाइम नहीं मिल पाता है घूमने का, बट उसके जरिए भी हम लोग का घूमना हो जाता है. या फिलहाल तो लॉकडाउन चल रहा था तो इसलिए कहीं जा नहीं पाए, बट इंशाल्लाह अभी चीजें बहुत ही सॉर्ट हो गई हैं. तो ट्रैवलिंग का बहुत शौक है, मैं अपनी फैमिली को लेके ट्रैवल करना पसंद करती हूँ कहीं जाऊँ, क्योंकि कुछ वक्त अगर मिले तो फैमिली के साथ ही गुजारा जाए. तो ट्रैवलिंग का शौक है. और या तो जयपुर के आसपास भी जगह है जो 1-2 घंटे दूर है जहाँ लोग ट्रेवल कर सकते हैं, कुछ माउंटेन्स हाँ चीजें? हाँ पुष्कर है और यू नो अजमेर है, दरगाह शरीफ है यहाँ पे अजमेर, जो स्पेशली कोई जयपुर आता है तो दरगाह जरूर जाते हैं. और काफी आसपास की जो दूसरी सिटीज है जैसे कि उदयपुर जोधपुर ये सब है, जब कोई बहुत कुछ है. और आज 1-2 घंटे में तो आपको अजमेर एंड पुष्कर मिलेगा पुष्कर मिलेगा, पर जयपुर में जी अपने बहुत फोर्ट्स हैं आई थिंक घूमने के लिए, बहुत कुछ है करने. बहुत ज्यादा. और जयपुर अगर मैं सजेस्ट करूंगी अगर आप घूमने आए तो यू शुड कम इन विंटर्स ओनली, बिकॉज विंटर्स में बहुत गर्मी में तो भाई बैंड बज जाएगी ऑनेस्टली. इतनी तेज गर्मी होती है यहाँ पर, मतलब कि हाथ की यू नो स्किन भी जल जाए इतनी गर्मी होती है, काफी गर्मी होती है. बट विंटर्स बहुत अच्छा है, तो यहाँ के फोर्ट्स बहुत ब्यूटीफुल है, वो पत्थर के बने होते हैं ना स्पेशली, तो बहुत गर्म हो जाते हैं गर्मी में. तो विंटर्स में सजेस्ट करूंगी आइए एंजॉय करें यहाँ के मॉन्यूमेंट्स, यहाँ का कल्चर, यू विल लव इट. आई मीन एवरीवन हु विल कम हियर विल लव इट बिकॉज इट्स रियली रियली ब्यूटीफुल. नो, आई थिंक मुझे लग रहा है आपको विंटर्स बहुत पसंद है, वो भी जयपुर की. बट जयपुर में यस मिठाई भी काफी अच्छी होती है, राइट? आई थिंक हाँ हाँ घेवर यहाँ का बहुत फेमस है घेवर. घेवर. आपने बिरयानी भाई किलो की फिरनी खाई? हमारी फिरनी भी बहुत पॉपुलर है इंडिया भाई. हाँ पॉपुलर मतलब होनी भी चाहिए बिकॉज आई थिंक टेस्टी है फिर, नहीं मजा ही आ गया. मैं मीठा शौकीन हूँ, लाइक खाने के बाद तो मीठा बनता ही है, और जबकि मैं अभी डाइट पे थी अपने फिर भी मैं कंट्रोल नहीं कर पाई एंड आई हैड फिरनी. इवन लस्सी, लस्सी वॉज ऑल्सो वेरी गुड, मीठी लस्सी आई हैड लस्सी एंड फिरनी, गुलाब जामुन विद रबड़ी, मैंने सब थोड़ा थोड़ा टेस्ट किया है कल. Any, I think you sound at least like a foodie. You don't look like a foodie, but you sound like a foodie. I am absolutely. You must come and have dinner sometime with me. You will get to know. You will be like, okay, Somi, let's end it. अभी खत्म करते हैं. कितना खाओगी? मैं तो मम्मी अभी खाने हैं तो enjoy करो. ये भी सब जितना menu में सब थोड़ा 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 taste करो. So I think it'll be interesting to see you that aap utna, but I think I trust you because I think you look like a very honest person. And but yeah, aap khud cooking kya karna pasand karte hain? Jaise aapko kabhi khud karni hoti? Main veg and non veg dono mein cook kar leti hu. Mere aloo ke parathe bahut famous the Big Boss house mein, jo log bahut pasand karte the. Main mutton korma, chicken korma, biryani, I mostly cook a more Indian north Indian food. हाँ और ये सब ज्यादा मैं खाती हूँ और खिलाती हूँ लोगों को बना के. तो यहाँ मैं अच्छी खासा चिकन कोरमा मटन कोरमा बना लेती हूँ, तो जो खाना बना सकता है ना वो ज्यादा अच्छा बेटर जज कर सकता है एक अच्छे फूड को कि किसमें मतलब क्या है कैसा है. तो जब मैं इतना अच्छा खुद बना लेती हूँ और जब खाया आपके वहाँ का तो फिर लगा कि नहीं यार दम तो है. आपने हमारे यहाँ हैदराबादी बिरयानी खाई है? लखनवी कलकत्ता बिरयानी भी ट्राई करी थी?
मैंने ना ऑनेस्टली सब फूड प्रोडक्ट टेस्ट करे, अभी मैं इतनी कंफ्यूज हूँ कि मैंने एग्जैक्टली कौन से खाई है, बट मैंने सभी खाई थी, बहुत ही अच्छी लगी सारी। और इसके अलावा आपके और क्या क्या शौक है, मूवीज, खाना, ट्रेवलिंग, और क्या शौक है, कुछ पोएट्री करते हैं? और क्या शौक है, फैमिली के साथ वक्त गुजारना, कुकिंग करना, और मुझे घर सेट करने का बहुत, मतलब इंटीरियर का कोर्स नहीं किया, मुझे घर सजाना, अपने घर को मतलब नई तरीके से कुछ नया करना घर के अंदर, ये सब चीजों का शौक है। शॉपिंग करना फॉर श्योर, हर गर्ल्स का, यू नो एवरी गर्ल इन दिस वर्ल्ड लव दिस थिंग, शॉपिंग, तो ये सब चीजों का शौक है। मेरे पास एक पेट है बहुत प्यारी सी है, बबल नाम है, उसके साथ अगर मैं घर पे हूँ तो वक्त गुजारना बहुत पसंद है। तो आई एम एनिमल लवर एंड माय मॉम इज एक्चुअली, ये चीज मेरी मॉम से शायद मुझ में आई है, वो बहुत ज्यादा यू नो डॉग से अटैच है, तो डॉग्स एंड जो भी है, इवन माय मॉम क्या करती है, कोई भी स्ट्रे एनिमल आता है तो उसको फीड करती है, तो या तो ये सब शौक है। I think you're very kind also. I think other than being charming and that is, I think because of my family only, my you know upbringing, my parents, my mom, dad, they have you know ऐसे सीख दिए, ऐसे सिखाया है कि you know लोगों का अच्छा सोचो और stay positive, अच्छा करो. Not even people, I think that's what matters the most. I think. Yeah. इसमें and अभी आपने कुछ रिसेंटली ओटीटी पे देखा हो, कहीं और देखा हो जो आपको बहुत अच्छा लगा हो, कोई सीरीज नहीं देखी हो, कोई मूवी? सीरीज मैं अभी फॉलो कर रही हूँ वैम्पायर डायरीज, आई थिंक वो न्यू नहीं है, पुरानी सीरीज है, बट मैंने नहीं देखी थी तो बहुत फीडबैक सुना था, तो फाइनली अभी जब देखना शुरू किया तो बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग लग रही है, तो वैम्पायर डायरीज मैं फॉलो कर रही हूँ, बिग बॉस थोड़ा बहुत फॉलो कर लेती हूँ बिकॉज हमारे इंटरव्यूज भी होते हैं बॉस से जुड़े हुए, तो वो फॉलो करती हूँ, तो हाँ यस। ये पीछे से बबल की बाघ की आवाज आ रही है। हाँ, ये बबल एक्साइटेड हो जाती है, घर पे कोई आता जाता है ना तो बहुत एक्साइटेड है, कौन आया, मेरी परमिशन के बिना कोई नहीं आ सकता घर के अंदर। यू आर मोस्ट अटैच्ड टू बबल इन द हाउस? आई एम अटैच्ड, ऑफ कोर्स आई एम अटैच्ड टू एवरीवन, बट बबल इज द यंगेस्ट फैमिली मेंबर, नो, तो उससे ज्यादा लगाव हो जाता है, और वो बहुत ही प्यारी है, बहुत ही यू नो इमोशनल है, बहुत ही हमारा ख्याल रखती है, अगर मैं सैड भी रहूंगी तो आके पास में सो जाती है, नखरा भी उसका बहुत है, शी इज यू नो प्यारी सी प्रिंसेस, आई थिंक जो प्यार करते हैं वो नखरा भी करते हैं। हाँ, और एक्चुअली आई डोंट नो दे हैव, मैंने एनिमल्स पे देखा है, स्पेशली जब वो फीमेल होती है तो उनमें अलग ही एक अदा और एक अलग ही शान होती है, जो बहुत ही मजा आता है देख के, सीखने को भी मिलता है। लड़कियों को ऐसे रहना चाहिए, हाँ ऐसे, मतलब एक इवन यू नो कितने क्लास के साथ, इवन कैट्स आल्सो, दे वॉक वेरी ग्रेसफुली एंड दे हैव देयर बॉडी लैंग्वेज व्हिच इज वेरी अट्रैक्टिव एंड वेरी यू नो क्लासी, सो आई ऑलवेज लर्न समथिंग फ्रॉम देम, कि देखो इनमें इतनी तमीज है तो हमें तो थोड़ा होना ही चाहिए, दिस इज अ न्यू लर्निंग, सो आई थिंक इवन फीमेल कैट्स एंड डॉग्स हैव दैट काइंड ऑफ यूजिंग अदा एंड जब क्लासेस भी होती है, खैर मैंने इतनी क्लासेस नहीं ली, पर होती है तो उसमें तो हमें जब ट्रेनिंग ट्रेनिंग चलती है तो आपको कहेंगे कि भाई आप बिल्ली की तरह चल के चलाओ, कैट कैसे चलता है, आवाज निकालो, वैसे बॉडी लैंग्वेज करो, तो वो सब चीजें भी मैंने की नहीं है, बट मैंने सुना है ऐसे क्लासेस में ट्रेनिंग भी होती है, तो फिर मैं ऐसे ही प्रैक्टिकली देख देख के सामने से सीखती रहती हूँ, ताकि कभी कुछ हाँ जानवर बिल्ली नहीं बनूंगी, बट कुछ सीखने को मिले, जैसे बॉडी लैंग्वेज या क्लास। नो आई थिंक इट्स रियली नाइस टॉकिंग, यू आर सो, आई थिंक यू हैव वेरी गुड सेंस ऑफ ह्यूमर, वेरी इंटेलिजेंट एंड वेरी चार्मिंग, सो इट्स अ वेरी ग्रेट कॉम्बिनेशन। यू वांट टू टेक You want to take any of the comments on the screen? I think a lot of people are sending you hi and love and everything. I can't see all the comments. Somebody saying sexy Somi ko saying hello. And then God bless you. Thank you. Hey ma'am. Hi everyone. Jo bhi mere jitne bhi fans ye dekh rahe hain, mere Insta family, I would like to request everyone ki they must try biryani by kilo, because आप वेजिटेरियन भी हो या नॉन वेजिटेरियन भी हो, आप दोनों के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हैं, और आप जब खाएंगे तब आप मुझे अलग से थैंक यू करेंगे और डीएम करेगा मुझे कितना मजा आया आपको बिरयानी बाई किलो खा के। थैंक यू सो मच, एंड लाइक आई सेड वी आर इन 25 सिटीज फ्रॉम दिल्ली एनसीआर, जयपुर, लखनऊ, मुंबई, पुणे, कलकत्ता, यू कैन ऑर्डर फ्रॉम biryanibykilo.com वेबसाइट और ऐप, और वी हैव अ कॉल सेंटर इंडिया वाइड 9555212212 और जोमेटो स्विगी, बट आप एंड वी रियली रियली विश यू यू नो
so much luck. You'll be a great actress, and we will see you on Bollywood and big screen and everywhere. I think started. I've just done few projects. अभी तो बहुत ही लंबा सफर तय करना है. पर लंबा सफर में ही तो मजा आता है जब सफर. और वो अच्छा कामयाबी की तरफ होना चाहिए. आप सबकी दुआएं होंगी तो इंशाल्लाह जरूर. बिल्कुल होंगे. आप इतने प्यारे हैं और इतने चार्मिंग और इतने काइंड हैं, तो आई थिंक हमारी नहीं पूरे इवन खुदा और भगवान की भी आपको बहुत दुआएं हमेशा रहेंगी. थैंक यू सो मच. आई रियली अप्रिशिएट यू. विश थैंक यू. हैव अ ग्रेट डे. गुड लक. हैव अ ग्रेट टाइम. हैव अ ग्रेट लाइफ अहेड. यस थैंक यू सो मच. बाय.